सकल जैन समाज के अंदर अंतर्गत में यह गाड़ी चलती है ये गाड़ी करीबन पिछले आठ साल से रेगुलर चलती है जिसका आयोजन पूरा जैन नारायणपुर करता है जैन नारायणपुर शाखा पूरे भारत वर्ष में 400 सौ शाखा है जिसमें चालीस हजार से ज्यादा युवा काम कर रहे हैं। महावीर रसोई घर में रोज शीरा रोटी सब्जी और मसाला चावल ये रोज का मेनू है और अभी पंद्रह दिन से भगवान महावीर जन्म कल्याण निमित्त उसमें आमरस चल रहा है आप देखेंगे गाड़ी में आमरस रोज का भी आमरस चल रहा है करीबन पंद्रह दिन से आमरस गाड़ी में चल रहा है भगवान महावीर घर और ये भगवान महावीर रस घर का पूरा भोजन अपने विमलनाथ जैन मंदिर के अंतर अंतर्गत बनता है या प्रांगण में रोज सुबह आठ बजे से लेकर बारह बजे तक खाना बनता है और गाड़ी राइट एक बजे जाती है जिसके लाभार्थी अपने सकल दे समाज के जो लोगों का जन्मदिन आता स्मृति दिन आता एनिवर्सरी आती है वो निमित्त लोग उसमें लाभ लेते हैं और इस जो लोग लाभ लेते हैं वो गाड़ी चलती है करीबन कोरोना काल में रोज का आठ सौ से हजार लोगों को खाना हमने वो गाड़ी में खिलाया है एक बड़ी गाड़ी निकलती थी शाम में पाँच बजे तक करोना में अलग अलग एरिया में घूम के वो गाड़ी में रोज आठ सौ से हजार लोग खाना जाता था ऐसे अपने भगवान रसोई घर है आपचा कधीही घाटी घाटीकतम जाना हुआ दुपहर पे 1:00 के आसपास तो आप गाडी को विजिट दे सकते हैं जय जिनेन्द्र 24 वे वर्ष आहे की जे आम्ही पैंकर केंद्र महायात्रा प्रारंभ केली होती त्याच्यापूर्वी पण सकल जे समाजा मार्गदर्शन हे जन्मकंद महोत्सव होत होता परंतु 2000 25 के बाद भगवान माने यांच्या लेक्चर 2600 जन्मकंद

एवढ्या मोठ्या प्रमाणात जन्मकारक महोत्सव इथे साजरा करतो इथून कार्यक्रम जे अजून तुम्हाला इन्फॉर्मेशन द्यायची आहे ती अशी की उद्या संध्याकाळी जैन बिझनेस कॉन्क्लेव्ह एक विशेष कार्यक्रम म्हणजे धार्मिक आणि सामाजिक कार्यक्रम आम्ही दरवर्षी करतो यावर्षी बिझनेस रिलेटेड एक कार्यक्रम आम्ही ठेवला आहे जैन बिझनेस कॉन्क्लेव्ह ज्याच्यामध्ये जे समाजाचे जे आहे उद्योजक त्यांनी आ, स्टार्ट हो, ते स्टार्टअप स्टार्ट केले आणि आपलं नाव लोक काही लोके वेळा एका स्थानावर घेऊन गेले आहे त्यांचा मी इंटरव्ह्यू तिथे घेणार आहोत त्याप्रमाणे एकोणावीस आणि वीस तारखेला एक्झिबिशन आयोजन केलेलं आहे ज्या महिला आपल्या घरातून काही व्यवसाय करतात त्यांना एक प्लॅटफॉर्म मिळावं त्यांचं नाव सगळ्यांना त्यांच्या कार्य सगळ्यांना माहीत पडावं त्याच्यासाठी एक एक्झिबिशन दोन दिवशी एक्झिबिशन जन्मकल्याण समिती मार्फत जैन कलर ग्रुपच्या माध्यमाने बाकी कोण आहे ठेवण्यात आला आहे त्याच्या एकोणीस तारखेला सकाळी दहा वाजता श्री राजेंद्र बाबूचे लढा यांच्या हस्ते उद्घाटन होणार आहे जवळपास पंधरा ते वीस हजार जैन बांधव आणि इतर बांधव या एक्झिबिशनला भेट देतात त्याच्यामुळे जे आमचे घरेलू महिला जे घरून काम करतात त्यांच्या कार्याला प्रोत्साहन मिळतो आणि वर्षभर त्यांची उपजीविका या कार्यावर चालत राहते जसं की सांगितलं की एकतीस तारखेला हा जन्मकल्याण महोत्सव अत्यंत धूमधडाक्याने छब्बीसो तो तेवीस जन्म कल्याण तेवी महोत्सव दो हजार 2024 निमित्त लगभग 10 तारीख से पूरे शहर में बहुत से कार्यक्रम अन्नदान रक्तदान हेल्थ चेकअप कैंप और सामाजिक उपक्रम गौशाला में चारा दान किस तो माध्यम से संपन्न हुए और आने वाले तीन दिन में भी और बहुत से कार्यक्रम हैं विशेष हमारा जो आह्वान है आप सभी से कि 21 तारीख को सुबह छः बजे शहर के विविध स्थानों से टू व्हीलर रैली के माध्यम से महावीर स्तंभ पर धर्म धर्मद्वजान होगा सुबह सात बजे और तत्पश्चात ठीक आठ बजे बहुत भव्य प्रमाण पे रथ यात्रा प्रारंभ होगी पैठन गेट से आप सभी से मैं इस पब्लिक वॉइस न्यूज़ चैनल के माध्यम से यह आह्वान करता हूँ कि आप सभी 21 तारीख को सभी कार्यक्रमों में और उस रथ यात्रा में सम्मिलित हो और एक महोत्सव को महामहोत्सव बनाने में समिति का सहकार्य करें सकल जैन समाज का सहकार्य करें बहुत बहुत धन्यवाद